यहाँ पेन रहता है, थोड़ा जोर से बोलेंगे। यहाँ यहाँ रहता है, जी यहाँ पेन रहता है, जी यहाँ रहता है ना। जी। बॉडी लूज रखेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, साइड लाइन में आ जाइए। आगे आ जाइए। एक बार यहाँ रहिए, आ जाइए। बॉडी एकदम ढीला रखेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक बार और लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक बार और पकड़ेंगे, इसे पकड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, और इधर किनारे जाना है। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, और थोड़ा किनारे, और किनारे, थोड़ा सा किनारे जाएंगे। बॉडी लूज रखना है। इधर नहीं कीजिए। लंबा सांस, छोड़ेंगे, सीधा रहेंगे यहीं पे। बड़ी बॉडी चाहिए, शरीर एकदम ढीला रखेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, ओके। साइड लाइन में आके पैर इधर करेंगे, सिर इधर करेंगे। पैर इधर, सिर इधर। इधर दिखाइए। शॉर्टनिंग है इसका भी, लगभग 1/2 इंच। लेफ्ट लेग का शॉर्टनिंग है। लंबा सांस, छोड़ेंगे,
अभी दोनों टच करेंगे, ऑलमोस्ट हो गया, माइनर और है, एक बार और हल्का सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इक्वल है, ऊपर जाएंगे और ऊपर, हाँ दोनों सटाएंगे, फिर दोनों टच करेंगे, इक्वल है, पकड़िए, करवट लेके नीचे आ जाएंगे साइड लाइन में, गोल वाला चेयर है, कैसा लग रहा है कमर और गर्दन? कम हुआ है या वही है? अभी रिलैक्स है? गर्दन हाथ दिखाइए, ठीक है, ओके। क्या नाम है आपका? जितेंद्र भैया, कहाँ से आए हैं? उड़ीसा। ओके, क्या क्या दिक्कत है आपको? कमर में दिक्कत था और एक बैक साइड में था, यहाँ पर दर्द था। कैसे पता चला यहाँ के बारे में आपको? यूट्यूब में देखा आपके बारे में, अच्छा लगा। क्या करते हैं आप? जैसे सिविल नौकरी में, किस नौकरी में है? सिविल नौकरी सिविल नौकरी में, उड़ीसा में। में। ओके, अभी एक ट्रीटमेंट आपका हुआ है, कैसा फील कर रहे हैं? बहुत बढ़िया। अभी दर्द है? दर्द अभी नहीं, थोड़ा जोर से बोलिए। दर्द नहीं है, मतलब ये जो टेलबोन में थोड़ा दर्द है। हाँ, टेलबोन में थोड़ा दर्द है, और बाकी दर्द में कमी लग रहा है? सर बहुत कम लग रहा है। बहुत कमी लग रहा है। कौन सा डे है आपका ट्रीटमेंट का? फर्स्ट डे है सर। फर्स्ट डे है। तो क्या कहना चाहेंगे ऐसे मरीज लोगों को जो परेशान है, जिनको दिक्कत है? जिसको ज़्यादा दिक्कत है वो यहाँ पर आएंगे तो ठीक हो जाएगा। ओके, आप यहाँ के ट्रीटमेंट से सेटिस्फाइड है ना? जी सर, बिल्कुल सेटिस्फाइड। ओके, थैंक यू।